रिपोर्ट लाइव टाइम्स पर। कफ सिरप मामले में ईडी की कार्रवाई दूसरे दिन भी लगातार जारी है। लखनऊ में बर्खास्त सिपाही आलोक सिंह की कोठी पर 27 घंटे से ज्यादा छापेमारी जारी है और अधिकारी रात भर वहीं मौजूद रहे। वहीं रांची में ईडी ने शुभम जायसवाल की फार्म शैली ट्रेडर्स के ठिकानों से 189 फर्जी फार्मों का ब्यौरा पाया, जिनके जरिए 450 करोड़ का टर्नओवर दिखाया गया। शुभम जायसवाल के वाराणसी स्थित पैतृक आवास से काफी लग्जरी सामान मिला है, जिसमें 1.5 करोड़ से अधिक के नामी ब्रांड के बैग और घड़ियां शामिल हैं। जांच में पता चला कि आलोक सिंह, शुभम जायसवाल और अन्य ने सिरप की तस्करी से हुई काली कमाई को आलीशान कोठियों पर खर्च किया। सभी कोठियों में महंगे इंटीरियर्स कराए गए हैं और अधिकारियों ने अधिकृत वैल्यूअर से उनकी कीमत तय करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। आलोक सिंह के मकान की कंस्ट्रक्शन लागत करीब 5 करोड़ रुपए है। इसके अलावा मेसर्स अर्पिक प्राइवेट लिमिटेड सिरप के गैर कानूनी व्यापार और डायवर्जन में शामिल पाया गया, जहां कई करोड़ के बिना हिसाब किताब के लेन देन और संदिग्ध दस्तावेज जब्त किए गए हैं। तो कफ सिरप को लेकर ईडी की कार्रवाई लगातार जारी है। वाराणसी में आरोपी शुभम जायसवाल और उनके सीए के खिलाफ कल से ईडी की कार्रवाई कर रही है। ईडी की कार्रवाई पर लाइव टाइम संवाददाता की रिपोर्ट देखिए। में लगातार एसआईटी के साथ साथ जो है ईडी भी जो है छापेमारी कर रही है। आपको बता दो कि विगत जो है कुछ दिन पूर्व जो है ईडी की लोग यहाँ पे आए थे, यहाँ पे आकर के उन्होंने नोटिस चस्पा किया था और आज ईडी की एक साथ जो टीम कहा जाए प्रदेश के साथ साथ जो है कई राज्यों में जो है एक साथ जो है वो कहा जाए तो छापेमारी है। इस समय आप देख सकते हैं कि मैं शुभम जायसवाल के बादशाह बाग स्थित घर पर मौजूद हूँ और यहाँ पर अंदर जो है ईडी की टीम जो है वो पहुँची भी है और लगातार जिस तरह से कहा जाए सुबह 6 बजे से ही कार्रवाई जो है वो की जा रही थी और ऐसे में आज जो है शुभम जायसवाल के बादशाह बाग और उनके जो सहयोगी जो थे उनके घर पे जो है छापामारी उसमें कर रही है। तस्वीरें आप देख सकते हैं कि ये वो शुभम जायसवाल का जो है वो आलीशान बंगला है जो कप सिरप के से जो है वो खड़ा किया है। तस्वीरें आप देखें, ये जो है शुभम जायसवाल का वो बादशाह बाग का घर है। वहीं बात करें तो देवेश जायसवाल जो इसका सहयोगी था, इसके घर पे भी जो है ईडी पहुंची है और लगातार कहा जाए तो कार्रवाई चल रही है। अंदर में जो भी दस्तावेज हैं वो जो है खंगाले जा रहे हैं। जिस तरह से कुछ रचित के साथ जो है उन्होंने जो है अपना साम्राज्य वो खड़ा किया था और उसके बाद जो है आज ईडी की टीम यहाँ पहुँची है और लगातार जो है इस पर कार्रवाई कर रही है। वाराणसी के साथ साथ जो है अन्य जिलों में भी जो है इसकी छापेमारी चल रही है। इसके साथ ही साथ अगर हम बात करें कि लगातार जिस तरह से अभी वाराणसी में 40 लोगों पे जो है एफआईआर जो है वो दर्ज कराई गई थी, जिसमें से मुख्य आरोपी शुभम जायसवाल जो है और शुभम जायसवाल है और इसके साथ साथ कहा जाए कि जो एसटीएफ के जो बर्खास्त सिपाही जो था उसके बाद अमित टाटा के जो है और साथ ही साथ जो है कई जगहों पे जो है लगातार जो है पुलिस की टीमें जो है छापामारी कर रही है। और अब सीधा रुक करते हैं इस वक्त